हेलो गाइस, द अनबॉक्सिंग हब में आप लोगों का स्वागत है। तो गाइस आज हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे। फ्लिपकार्ट पर मेरा एक ऑर्डर दिया था MIC का, जो मेरा यूट्यूब के लिए चाहिए। तो पुराना वाला जो है वो ख़राब हो गया, तो नया वाला मंगवा लिया। तो देखते हैं ये वाला प्रोडक्ट कैसा है। बोया ब्रांड का है, बहुत ही अच्छा ब्रांड। इसका नाम बहुत सुना, तो आगे देखते हैं कैसा है। गाइस इस बिल को फेंको और खोलो आगे से। तो गाइस इसका पैकिंग जो है बहुत ही अच्छा है। इसका पैकिंग देखो, लग तो रहा है बहुत ही अच्छा है, पहले से बेहतर लग रहा है। हाँ, इसके बहुत फीचर्स है, मैंने देखा था। इसका रेटिंग भी बहुत अच्छा है, इसलिए ये वाला प्रोडक्ट ही मैंने मंगवाया था। तो इसको खोलते हैं गाइस, आप पूरा वीडियो ज़रूर देखना। तो गाइस क्या निकल रहा है, ये वाला एक लेदर का कुछ बैग दिया छोटा सा, और ये वाला वारंटी कार्ड है शायद। ये वाला वारंटी कार्ड 1 ईयर का वारंटी है गाइस। ये वाला आप लोग देखो, 1 ईयर का वारंटी दिया, बहुत ही अच्छा है इसका रेटिंग। और ये वाला दिया इंस्ट्रक्शन इसमें कि कैसे हम चलाएंगे। इसके अंदर एक शायद बैटरी भी डालना पड़ेगा इसके अंदर, उसको डालेंगे उसके बाद ही हम चला पाएंगे ये वाला। तो ये वाला इसके अंदर एक टूल्स वगैरह है इसका, कि कैसे इसको फिट करना है, अभी तक मुझे नहीं पता। तो आगे देखते हैं कि कैसे फिट करते हैं। वो MIC के जो ऊपर कवर होता है ब्लैक वाला, मतलब वो उसको लगाना पड़ेगा हमको। इसका जो छोटा सा बैग है बहुत ही अच्छा लगा मुझे। तो बैग बहुत ही सॉफ्ट है, और इसके अंदर कुछ है शायद, तो देखते हैं क्या है। और इसके अंदर वो सिलिकॉन है गाइस, सिलिकॉन से अच्छा रहता है जो प्रोडक्ट है, इसलिए दिया। और इसका सिस्टम देखते हैं। हाँ, इसमें 2 सिस्टम है, एक कैमरा का ऑप्शन है और एक स्मार्टफोन के लिए है। और ये जो वायर है इसका बहुत बड़ा वायर है। तो मुझे तो लग रहा है ये वाला जो वायर है वो शायद 20 या 25 इंच का हो जाएगा। इसको देखकर ही पता चल रहा है मुझे। इसका बंधा हुआ है यहाँ पर। तो गाइस हम इसका वायर को खोलकर देखेंगे कि सच में 25 फुट का है या उससे कम है। तो देखते हैं इसको खोलकर। तो आगे देखते रहिए, पूरा वीडियो आप समझ जाएंगे। तो गाइस वीडियो की स्किप मत करो, पूरा वीडियो देखते रहो, आपको समझ में आ जाएगा कि कैसा है ये वाला बोया का MIC। आप लेना चाहते हो तो ये वाला वीडियो आपको देखना पड़ेगा, उसके बाद ही हम कुछ बोलेंगे, उसके बाद ही रेटिंग देंगे, उसके बाद ही आप लेंगे। तो इसको खोलते जा रहे हैं, लेकिन ये ख़त्म ही नहीं हो रहा है, इतना बड़ा वायर है। तो आगे देखते हैं कि कितना बड़ा वायर है, बहुत ही बड़ा लग रहा है। उसका तार जो है बहुत ही मजबूत है और क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा है। तो गाइस जो बोया ब्रांड है वो बहुत ही अच्छा ब्रांड है। मैंने सुना था जितना भी यूट्यूबर है सब ज़्यादा से ज़्यादा कम बजट में बोया का MIC यूज़ करते हैं। तो मेरा एक दोस्त है, वो बड़ा यूट्यूबर है, तो वो मुझे बोला कि बोया का MIC यूज़ कर, उसका वॉइस बहुत ही अच्छा है, तो यूज़ करके देख। और उसके लिए ही मैंने ऑर्डर किया, क्या सच में इसका वॉइस अच्छा है कि नहीं, तो देखकर ही पता लगेगा अभी। तो गाइस इसके अंदर हमको बैटरी डालना होगा, तो इसको खोलते हैं, उसके बाद ही इसके अंदर बैटरी डालेंगे। तो आगे देखिए कि कैसे डाल रहे हैं हम बैटरी। यहाँ पर जो टूल्स है उसके अंदर ही एक छोटा सा बैटरी दिया हुआ है। तो फाइनली मैंने ये वाला बैटरी इसके अंदर डाल दिया और इसको जोड़ दिया वापस से। तो आगे देखते हैं कैसे चलता है, तो टेस्ट करके आपको बताएंगे। तो गाइस इतने देर से जो आप वॉइस मेरा सुन रहे हो, ये वाला जो वॉइस है ये मैंने इस बोया MIC किया है। तो कैसा है वॉइस मुझे कमेंट में ज़रूर बोलना। तो गाइस फाइनली इसका जो वॉइस बहुत ही मुझे अच्छा लगा, तो आप ये वाला प्रोडक्ट ले सकते हो। मैं इसको 5 में से 4.5 स्टार देना चाहता हूँ। तो गाइस ये वाला आप प्रोडक्ट ले सकते हो। तो दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और नई अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।